कोलकाता में एक कमर्शियल बिल्डिंग से अचानक 2500 के नोटों की बारिश होने लगी। अचानक हुई नोटों की बारिश से हर कोई हैरान रह गया। इमारत से 2000 रुपए, 100 रुपए और बंद हो चुके पुराने 500 रुपए के नोट नीचे गिरे। बताया जा रहा है कि नोटों की ये बारिश आयकर विभाग के बिल्डिंग में छापे के बाद शुरू हुई। अभी तक ये साफ नहीं हो पाया है कि बिल्डिंग से कितने नोट गिराए गए थे।